अगर तो आप ये सोच रहे हो सिर्फ सिखों के प्रताशद की जा रही है तो आप गलत सोच रहे हो हरियाणा में जाटों को भी बुरे तरीके से दबाया जा रहा है हरियाणा में जाटों को और जो जट सिख बड़े नेता थे पंजाब के अंदर उनको भी दबाया गया हमारे नज़र में जो एक नाम सबसे बड़ा है वो है जत्थेदार भाई जगतार सिंह अवारा का नाम जो पंद्रह तारीख को उनकी सुनवाई होनी थी उनको पंजाब की जेल में शिफ्ट किया जाना था उसको कैंसिल कर दिया गया और अगली डेट अभी तक नहीं बताई गई है जो सिंह साहब हैं जथेदार साहब हैं अकाल तख्त साहब के कार्यकारी जथेदार साहब ज्ञानी कुलदीप सिंह जी गढ़गज उनसे एक रिक्वेस्ट है जैसे आज जो है ना रणजीत सिंह वाला उन्होंने आके काल तख्त साहब के सामने आके और पंच सिंह साहब सिंह साहिबानों के सामने आके माफ़ी मांगी है ऐसे ही जत्ेदार भाई जगतार सिंह अवारा के बारे में भी आवाज़ उठाएं ताकि उनको पंजाब में शिफ्ट कर दिया जाए उनका अब अखबार का कोई केस नहीं बचा है एक पंजाब का बचा है वो पंजाब में आराम से चल सकता है उसके लिए भी एक रिक्वेस्ट है कि आवाज़ उठाई जाए पहले तो आपको सुनाते हैं जो रणजीत सिंह वाले ने माफ़ी मांगी है और क्या बोलया है और हाँ अमृतपाल सिंह के बारे में भी बहुत बड़ी अपडेट है भाई आपको भी सुनाएंगे बताएंगे ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਸੁਣੋ ਜੋ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਥੀ ਉਸਕਾ ਮੈਂ ਜਾਣੇਣ ਜਾਣੇ ਜੇ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਸ਼ਬਦ ਅਪ ਸ਼ਬਦ ਹੋਏ ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਖਿਮਾ ਜਾਂਚਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਅੱਜ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇਹ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੀ ਲਹਿਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ 20 ਸਾਲਾਂ ਦਾ 20 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਮੇਰਾ ਧਰਮ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਮਰਿਤ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤਕੜੇ ਹੋ ਕੇ ਅਮਰ ਸੰਚਾਰ ਕਰਾਵਾਂਗੇ अगर अकाल तख्त साहब के जत्ेदार साहब ये एक्शन बहुत पहले ले लेते ना तो ये इतने डेरे होते ही नहीं पंजाब के अंदर हमारा अनुमान है ये हो सकता है किसी और का अलग अनुमान हो पंजाब के अंदर इतने डेरे बन ही नहीं पाते अगर अकाल तख्त साहब के जथेदार साहब पहले ही सख्त हो जाते तो ये इतने डेरे ये इतने मसंद जो बैठ के ना पंजाब के अंदर आके और अपने आप को गुरु साहेब बानों से भी ऊपर बताने लगे गुरु ग्रंथ साहिब से ऊपर कुछ भी नहीं है पंजाब के अंदर पंजाब के अंदर नहीं दुनिया के अंदर नहीं है पूरी दुनिया के अंदर आप इस चीज को जितना जल्दी मान जाओगे ना उतना ही फायदे में रहोगे एदा, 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 ਹਾਲਾਤ ਹੋਰ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਜੋ ਇਹ 2020 ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲੱਗੀ ਸੀ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਧਰਮ ਪਰਿਵਰਤਨ ਹੁਣ ਜਿਆਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਫੈਸਲੇ ਬਦਲਨੇ ਵੀ ਪੈਂਦੇ ਆ ਤੇ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸਹਿਰਤਾ ਵਿਖਾਈ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਪੱਖ ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ ਗਲਤੀਆਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੋਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲਈ ਚਲੋ ਇਸ ਕੋ ਵੀ ਕਿਆ ਠੀਕ ਹੀ ਸਮਝ ਲੇਂਗੇ आप पता है हरियाणा के जाटों के साथ कैसे खेलने जा रहे हैं और हाँ एक भाई ने भाई मैसेज करा था मेरी फेसबुक पोस्ट के ऊपर कि भाई पंजाब हमारा बड़ा भाई है एक नैन साहब है मैसेज किया था आपने कि पंजाब हमारा बड़ा भाई है पंजाब को को पानी की लोड हरियाणा को तो सुनो भाई पानी छोड़ दिया गया हरियाणा के लिए हरियाणा के लिए पानी छोड़ दिया गया है पैंतालीस हजार क्यूशिकवेश पानी राजस्थान के लिए भी छोड़ दिया गया है तो कृपया करके इस पानी के मुद्दे को ज़्यादा ना उठाएं बागड़ा ब्यास मैनेजमेंट कमेटी ने पानी छोड़ दिया है अब हरियाणा का सुनो हरियाणा के साथ क्या खेल खेला जा रहा है दिल्ली में मान के चलो कि सबसे सॉफ्ट टारगेट आर एस एस का कौन है जाट जाट अच्छा मैं एक बात बताओ कॉलेज बनाना की बात हो रही है वीर सावरकर का वो जगह पता है कौन सी है जाटलैंड नजफगढ़ क्या लेना देना वीर सावरकर से जाटों का बताओ जाट लैंड था वीर सावरकर का मतलब क्या लेना देना आप महाराजा सूरजमल के ऊपर बनाओ चौधरी छोटूराम के ऊपर बनाओ देवलाल के ऊपर बनाओ चरण सिंह के ऊपर कॉलेज बनाओ क्या लेना देना वीर सावरकर का बताओ आया गया महाराष्ट्र भी आदमी था अपने ठीक अपने महाराष्ट्र में उसने जो क्रांति करी जैसे क्रांति करी वो आपको आपको हमको पता है इतिहास भी पता है उसमें जो माफी ना जो सारी चीजों तो है लेकिन मतलब अस्कर में गई हुई है एक फिल्म वीर सावरकर और वो हमारे यहाँ से बाकायदा ऑफिशियल एंट्री

आप लोगों को जितनी जल्दी इसके बारे में समझ जाओगे ना उतना ही रहोगे तुम्हारे को तोड़ा जा रहा है बुरे तरीके से तोड़ा जा रहा है हरियाणा और पंजाब के अंदर से बुरे तरीके से ताकि तुम दोबारा खड़े ना हो सको दोबारा इस तानाशाही गवर्नमेंट को तुम झुका ना सको ये है सच्चाई संयुक्त पंजाब कोई अलग चीज नहीं है हरियाणा पंजाब अलग नहीं है हम नहीं मानते हरियाणा से हरियाणा पंजाब से ही निकला है कहीं और विदेश से नहीं आया है कि विदेश से आकर हरियाणा बसा है ना अपने बड़े भाई पंजाब से अलग होया है हिमाचल कोई बाहर से नहीं आया है पंजाब से ही निकला है जो किस कुछ भाइयों को पिछले वीडियो में कन्फ्यूजन हो गया था ना कि मैं हिंदुस्तान में बता रहा हूँ इनको भैया नहीं भाई संयुक्त पंजाब एक अलग देश था पहले से महाराजा रणजीत सिंह का संयुक्त पंजाब खालसा राज एक अलग होता था हम तो ये बात करते पूरे देश के अंदर खालसा राज होना चाहिए पूरे देश के अंदर खालसा राज होना चाहिए तब जाके अच्छा लगेगा हमारे को तो तब हमारे को अच्छा लगेगा लेकिन होगा क्या ये संभव इसलिए हम कहते हैं भाई अगर सिर्फ संयुक्त पंजाब में भी हो जाए ना तो हम वो उसका भी गनीमत ही समझते हैं भाई सिर्फ संयुक्त पंजाब में भी हो जाए तो उसकी भी हम गनीमत ही मानते हैं ठीक है ना और जो अमृतपाल सिंह खालसा के बारे में जो भंडी प्रचार किया जा रहा है जो कुछ भी किया जा रहा है कुछ दिन पहले रणजीत सिंह डटरिया वाले ने भी एक वीडियो बनाया था अमृतपाल सिंह के खिलाफ अगर आपको याद हो तो उसके खिलाफ

ਉਹਨੂੰ ਭਾਈ ਅਮਰਤਪਾਲ ਨੇ ਉਲਟ ਬਲਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਤਲ ਕਰਾਉਣੇ ਨੇ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਕਰਾਉਣੇ ਨੇ ਤੇ 100 ਤੋਂ 150 ਸਿੱਖ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲਗਾਤਾਰ ਰੋਹ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਅਮਰਤਪਾਲ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਖਤਰਾ ਹੈ ਸਿੱਖ ਫੈਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਅਮਰਤਪਾਲ ਤੋਂ ਹਮ ਵਿਸ਼ਵਿੰਦੂ ਪ੍ਰੀਸ਼ਦ ਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਸਿਰਫ 100 ਤੋਂ 150 ਸੈਕੰਡੋਂ ਛੱਡ ਕੇ ਇੱਕ ਮਰਡਰ ਅਕਤੂਬਰ ਚੰਦਾ ਹਰੀ ਨਾਉ ਉਸ ਮਰਡਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਘੁਮਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹਰੀ ਨਾਉ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਤਾਂ ਕਹਿੰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਮਰਪਾਲ ਦੁਸ਼ੀ ਹੈ ਇੱਕ ਆਡੀਓਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਕਾਲ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਅਮਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੱਤ ਆਡੀਓਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਸੁਖਰਾਜ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਗੋਲਪੀ ਦੇ ਹਰੀਨੋਂ ਦੇ ਫੋਨ ਦੀਆਂ ਨੇ ਆਡੀਓਸ ਫਿਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬੜੀ ਹੈਰਾਨੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹਰੀ ਨਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਬਾਈਲ ਆ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਪੁਲਿਸ ਕਸਟਡੀ 'ਚ ਹੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਫਾਈਲ ਦੇ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਡੀਓ ਵੀਡੀਓ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਨੇ ਟੂ ਆਡੀਓ ਵੀਡੀਓ ਉਹਨੇ ਕੋਲ ਗਈਆਂ ਕਿਵੇਂ ਜਿੰਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦੀ ਖੁਰਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਉਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਲੈ ਭਾਈ ਅਮਰਪਾਲ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਰਕਾ ਤਾਂ ਉਸਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਲਓ लड़के देखा नहीं था आपकी बार बड़े बड़े धुरंधर थे मैदान में बड़े बड़े धुरंधर थे और वो एक तरफा निकला कैसे निकला जनता का प्यार मिला था उसको जनता का प्यार जनता का आशीर्वाद मिला था ये जो ओडरी प्रचार किया जा रहा है जो भी दिखाया जा रहा है ठीक रणजीत सिंह ढडरिया वाले ने माफी मांगी है अकाल तख्त साहब के सामने जाके और पंत सिंह साहब ये बानो ने अकाल तख्त साहब के कार्यकारी जथेदार साहब ने उसको माफ कर दिया है लेकिन केस तो बहुत सारे हैं लेकिन अगर सभी खोलने लगे तो फिर पिछले उसमें अटक कर रह जाओगे अभी एक मौका है आगे अपना प्रचार करो आगे अपना भाईचारा के जो सांझ बनी है ना इसको आगे बढ़ाओ जो एक संयुक्त पंजाब की मुहिम चल रही है जो आपस में एक भाईचारा सांझ होती जा रही है इसको और ज़्यादा मजबूत करने की लोड है लोड है अभी लोड है कि जितने भी अपने जथेदार साहब हैं या जितने भी अपने रागीदार डी साहब हैं वो ज़्यादा से ज्यादा आवाज़ उठाएं कि भाई जत्थेदार भाई जगतार सिंहवारा को पंजाब में शिफ्ट किया जाए जो भी जो भी छोटा मोटा केस है ये यहाँ पे उल्टा जाएगा ये लोड है अभी पंजाब को और हरियाणा को भी इसके लिए ज्यादा से ज़्यादा आवाज़ उठाओ इस बारे में आप लोगों की क्या राय है अपनी राय रखना आपकी राय का इंतजार रहेगा आपकी राय बहुत महत्वपूर्ण है सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक यूट्यूब चैनल बात अगर सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह